हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल विजय जॉब्स अकेडमी में। दोस्तों, मैं विजय। अब आज आप लोग को बात करने वाले हैं कि असम राइफल में जो हम लोग का रैली होने वाला है 1 दिसंबर से, उसमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाना है, तो अभी आप लोग नया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और भारत के नया जॉब्स से संबंधित पाने के लिए जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो देखते हैं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट हम लोग को लगेगा। तो चलते हैं ऑफिशियली कौन कौन से देख लीजिए। ये ऑफिशियली डाला गया है। हम लोग जो भी बात करेंगे ऑफिशियली जो डाला जाएगा उसी पर बात करेंगे। तो देख लीजिए, ऑफिशियली डाला गया है 12 नवंबर 2021 को डाला गया है असम राइफल की तरफ से। डाउनलोड फॉर कॉल लेटर एडमिट कार्ड हम लोग डाउनलोड कर लिए हैं। जो आदमी डाउनलोड नहीं किए हैं जल्द से जल्द डाउनलोड कर लें। और असम राइफल 2021 ट्रेड में 21-22 का जो रैली 1 दिसंबर से चालू होने वाला है, उसमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाना है। बहुत भाई दौड़ पास कर लेते हैं, फिर भी डॉक्यूमेंट में छटा जाते हैं। तो हम लोग इसी के लिए लेकर के आए हैं। छटाना नहीं है, देखना है कौन कौन से डॉक्यूमेंट जल्द से जल्द बनवा लें। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से डॉक्यूमेंट कहाँ सेंटर है। देख लीजिए, असम में है 3 जगह और असम में और नागालैंड में 2 जगह है। आप लोग एडमिट कार्ड में देख लिए होंगे कि कहाँ है सेंटर। तो चलिए, सबसे फर्स्ट नंबर में कौन सा डॉक्यूमेंट है देख लीजिए। एजुकेशन डॉक्यूमेंट एंड मार्कशीट। आपका पास जितना भी, अगर आप मैट्रिक पास हैं, इंटर पास हैं, तो दोनों को मार्कशीट एवं मूल प्रमाण पत्र, 10वां का तो मूल प्रमाण तो बहुत ज़रूरी है और ले करके जाना है। और उसके बाद अगर आप टाइपिंग से हैं, क्लर्क से हैं, तो आप एजुकेशनल सर्टिफिकेट लेके जाएंगे। सर्टिफिकेट जिस पर टाइपिंग टेस्ट जो दिए होंगे फॉर्म भरने में। डोमिसाइल कौन सा लगेगा? डोमिसाइल जो आपका अनुमंडल लेवल से बना हुआ हो, अनुमंडल लेवल पदाधिकारी से बना हुआ हो। और उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट SC ST OBC तीनों लगेगा। वो भी राज्य सरकार का नहीं लेना है, भारत सरकार का लेना है। अपने राज्य सरकार का नहीं चलेगा, इसीलिए बनाने में। और कैरेक्टर सर्टिफिकेट इशू, मतलब हम लोग जब इंटर पास किए होंगे तो उस वक्त एक कैरेक्टर सर्टिफिकेट मिला होगा। अगर एक्स सर्विसमैन होंगे तो अपना डिस्चार्ज सर्टिफिकेट लेके जाएंगे। और 10 पासपोर्ट साइज फ़ोटो लेके जाना है। 10 पासपोर्ट साइज फ़ोटो। आधार कार्ड मस्ट ज़रूरी है, पैन कार्ड ज़रूरी है, और आधार कार्ड का फ़ोटोकॉपी, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट एवं फ़ोटोकॉपी दोनों एक सेट करवा लेना है। उसके बाद आपके पास कोरोना सर्टिफिकेट, जो अगर सुई लिए होंगे, जो व्यक्ति नहीं लिए हैं सुई ले लेंगे और उस सर्टिफिकेट, दोनों सर्टिफिकेट निकाल लेंगे। और ये प्रक्रिया ये असम राइफल भर्ती बहुत जल्द ही करवा लेगा, मात्र 20 से 30 दिन में। देख लीजिए, ऑफिशियली डाला गया है मात्र 20 से 30 दिन में आपका रिटन टेस्ट भी हो जाएगा। जो स्टूडेंट दौड़ पास करेंगे, जो भाई, उसका फिर रिटन टेस्ट हो जाएगा बहुत जल्दी। तो आप लोग इससे संबंधित पा लिए हैं। अगर कोई भी तरह की दिक्कत हो तो हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर के कमेंट करें। और जाने से पहले 72 घंटा पहले का ये चेक करा लेना है। कोरोना चेक करा लेंगे अपने अस्पताल में और उसको ले करके जाना है। देख लीजिए, 12 नंबर में लिखा हुआ है। बस यही 10 सर्टिफिकेट लेके जाना है, उसके बाद कुछ नहीं। तो आप लोग का कहाँ सेंटर दिया गया है हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करें। तो फिर जो तरह की दिक्कत होगा, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जो भी दिक्कत होगा रिप्लाई दिया जाएगा। तो आप लोग का असम सेंटर किसका कब है हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर जैसे कमेंट करें, फिर उस पर वीडियो बनाएंगे। कैसे जाएंगे, कौन सा राज्य से, बिहार से कैसे जाएंगे, यूपी से कैसे जाएंगे, कौन से ट्रेन पकड़ेंगे, तो आप लोग कहिएगा तो इस पर भी एक वीडियो बना देंगे। थैंक यू। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।